सब्सक्राइब कीजिए सरल घरेलू नुस्खे चैनल को और इस बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल सरल घरेलू नुस्खे में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको भयंकर से भयंकर खांसी को तुरंत ही गायब करने का एक बहुत ही आसान सा घरेलू उपाय बताने जा रहा हूँ। दोस्तों, सर्दी जुकाम होने पर खांसी की समस्या होना तो आम बात है। अगर छाती में कफ जमा रहेगा तो बार बार खांसी आएगी ही, और जब बलगम निकल जाता है तो खांसी में आराम मिल जाता है। कुछ लोगों को तो हमेशा बलगम बनता रहता है, जिसकी वजह से उन लोगों की खांसी की समस्या पुरानी हो जाती है। पुराने होने के साथ साथ ये खांसी इतनी भयंकर हो जाती है कि खांसने के वजह से सीने में दर्द और भी कई सारे रोग होने का खतरा बना रहता है। खांसी के लिए बाजार में कई तरह की दवाइयाँ और कफ सिरप भी मिलते हैं, लेकिन दोस्तों, खांसी का इलाज आपको घरेलू नुस्खे की मदद से ही करना चाहिए। अंग्रेजी दवाओं से खांसी में तुरंत राहत तो मिल जाती है, लेकिन फिर से आपको यह समस्या हो सकती है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा ही बहुत आसान सा घरेलू उपाय बताने जा रहा हूँ, जिसके सिर्फ 1 चम्मच के प्रयोग से आपको भयंकर से भयंकर खांसी से छुटकारा मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के यह घरेलू नुस्खा जान लेते हैं। दोस्तों, इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको चाहिए 4 चम्मच अदरक का रस, 3 ग्राम काली मिर्च का चूर्ण, 2 ग्राम लौंग का चूर्ण, 2 ग्राम बड़ी इलायची का चूर्ण, 3 ग्राम दालचीनी का चूर्ण, 1 ग्राम जायफल का चूर्ण और 100 ग्राम शहद। इस नुस्खे को तैयार कैसे करना है, चलिए अब यह भी जान लेते हैं। दोस्तों, आपको 100 ग्राम शहद में ये सारी चीजें डाल लेनी है और किसी एयर टाइट डिब्बे में इसे मिक्स करके रख देना है। जब भी कभी आपको खांसी आए तो आप इसका 1 चम्मच सेवन कर लीजिए। अगर आप बहुत ही भयंकर खांसी की समस्या से पीड़ित हैं, तो हर 1 घंटे में आप 1 चम्मच इसका सेवन करिए। दोस्तों, ध्यान रखिएगा कि इसके सेवन के बाद आपको पानी बिल्कुल भी नहीं पीना है। अगर आपको पानी पीने की बहुत ज्यादा इच्छा हो तो करीब आधे घंटे के बाद आप गुनगुना पानी पी सकते हैं। अगर छोटे बच्चे कुकुर खांसी या काली खांसी की समस्या से परेशान हैं, तो उन्हें आधा चम्मच दिन में 2 से 3 टाइम इसका सेवन करना चाहिए। दोस्तों, ये बहुत ही कारगर घरेलू नुस्खा है भयंकर से भयंकर खांसी को जड़ से गायब करने का। अगर आपको या आपके परिवार में किसी को भी भयंकर से भयंकर खांसी हो गई है और उसका इलाज करते करते आप थक चुके हैं, तो आप इस घरेलू नुस्खे का प्रयोग एक बार जरूर करके देखिए। आपको आश्चर्यजनक लाभ देखने को मिलेंगे। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको आज की टिप्स भी बता देता हूँ। टिप्स में जो मैं आपको घरेलू नुस्खा बताऊंगा, उस नुस्खे का भी प्रयोग आप खांसी की समस्या को दूर करने में कर सकते हैं। 1 चम्मच शहद में 1 चम्मच अदरक का रस और 2 से 3 चुटकी पीपर मिलाकर चाटने से भी पुराने से पुरानी खांसी जड़ से समाप्त हो जाती है। दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे कल शाम एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।